बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपके लिए लेके आए हैं हम चिकन मशरूम्स मिक्रोनी रेसिपी। चले आए बनाते हैं। ऑयल में चॉप प्याज और चॉप लहसुन डालेंगे, चिकन डालेंगे, वाइट होने देंगे, पानी डालेंगे गलाने के लिए, नमक, काली मिर्च, सोया सॉस, चिली गार्लिक सॉस, केचप, पेरी पेरी सॉस डालेंगे, बारबेक्यू सॉस डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। सिरका डालेंगे, सारी वेजिटेबल्स डालेंगे, कॉर्नस डालेंगे और इसमें मशरूम स्लाइस डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लास्ट पे इसमें मिक्रोनी बॉईल किए हुए डालेंगे, ब्लैक ऑलिव्स डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सब्जियों को ज़्यादा गलाना नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे चिकन मशरूम मिक्रोनी तैयार हैं।